सर्दी और खांसी से निपटने के लिए उपयुक्त उपाय। नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे सर्दी और खांसी से निपटने के लिए कुछ आसान और प्रभावी उपायों के बारे में। गर्म पानी और नमक का गरारा। रोजाना गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर गरारा करना सर्दी और खांसी को कम करने में मदद कर सकता है। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटकर उसमें शहद डालें। इस मिश्रण को सुबह शाम लेना खांसी को बढ़ने से रोक सकता है। सुबह की ठंडी हवा में टहलना और सांस लेना सर्दी और खांसी को कम करने में मदद कर सकता है। ताजगी भरा और पौष्टिक आहार लेना इम्यून सिस्टम को मजबूत करके बीमारियों से लड़ने में सहायक हो सकता है। सर्दी और खांसी के घरेलू उपायों का फॉलो करके हम अपने स्वास्थ्य को सुरक्षित रख सकते हैं। यदि लक्षण बने रहते हैं तो आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं।